हेलो स्टूडेंट्स, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. लेट्स कंटिन्यू आवर चैप्टर मदर्स डे एंड वी आर एट द पेज नंबर 37. एंड टिल नाउ मिसेस फिजल एंड मिसेस पियर्सन नाउ बोथ हैव चेंज देयर स्पिरिट्स बिकॉज मिसेस फिजल शी नोज अ डिफरेंट टाइप ऑफ मैजिकल स्पेल एंड विद द हेल्प ऑफ दैट मैजिक She has changed the spirit of both of the ladies, and now the personality of Mrs. Pearson actually it's the personality of Mrs. Fizzled insidely, and same here the personality of Mrs. Fizzled, the outlook of Mrs. Fizzled actually insidely it is the personality of Mrs. Pearson. But Mrs. Pearson, she's quite confused and little afraid also, because she is really don't know how to deal with the situation that has been created by Mrs. Fizzle now. So let's continue, students. Mrs. Pearson, not likely I have got to deal with your family. Actually this time Mrs. Pearson, she's Mrs. Fizzle, the character of Mrs. Pearson. यहाँ पर mention है नाम Mrs. Pearson का, लेकिन जो वो कैरेक्टर हैं, जो स्पिरिट है उनके अंदर, वो मिसेस फिजल्ड की है. तो क्या कहती हैं, नॉट लाइकली आई हैव गॉट टू डील विद योर फैमिली फर्स्ट, कि मुझे तुम्हारे फैमिली के साथ सबसे पहले डील करना है. दैट्स द आइडिया इजेंट इट. डिडेंट नो हाउ टू बिगिन विद देम, यू सेड वेल आई विल शो यू, कि मैं दिखाऊंगी कि कैसे उन लोगों के साथ ट्रीट करना है. मिसेस फिजल्ड, एक्चुअली मिसेस फिजल जो है वो अब मिसेस पियर्सन है. सिर्फ बॉडी जो है वो सेम है, दिखने में सेम है, लेकिन उसकी स्पिरिट दोनों की चेंज हो चुकी है. बट वॉट एम आई गोइंग टू डू, अब लेकिन मैं क्या करने वाली हूँ, मुझे क्या करना है. पियर्सन, गो इन टू माई हाउस फॉर अ बिट, देयर इज़ नो बडी देयर, देन पॉप बैक एंड सी हाउ वी आर डूइंग. यू ऑट टू एन्जॉय इट, बेटर गेट ऑफ नाउ बिफोर वन ऑफ देम कम्स, कि तुम्हें कुछ नहीं करना है, मेरे घर जाकर तुम सिर्फ रेस्ट कर सकती हो, क्योंकि इस समय वहाँ कोई नहीं है. जो कुछ करना है मुझे करना है, इससे पहले कि कोई और फैमिली मेम्बर तुम्हारा आ जाए, तुम्हें जाना होगा. मिसेस फिजल नर्वसली राइजिंग, येस आई सपोज दैट्स बेस्ट, यू आर श्योर इट विल बी ऑल राइट. शी इज़ कन्फ्यूज, शी इज़ आस्किंग दैट, तुम्हें लगता है कि सब कुछ सही हो जाएगा. मिसेस पियर्सन, इट विल बी वंडरफुल Now off you go, dear. So Mrs. Fizzle crosses and hurries out through the door right. Left to herself, Mrs. Pearson smokes away, lighting another cigarette, begins laying out the cards for patience on the table. It means she is still playing the card. और जो दिख रहा है कि Mrs. Fizzle, जो Pearson है, वो cards play कर रही हैं, smoking कर रही हैं, actually वो Mrs. Fizzle ही हैं. तो अब जो है, the drama begins now. Doris, the daughter of Mrs. Pearson, she enters first, and before she has taken anything, Mum, you will have to iron my yellow silk. I must wear it tonight. She now sees what's happening. It's astounded. It means she was astonished. She was surprised. She was shocked. What are you doing? She moves down left center. Mama से कहती है कि आपने मेरी yellow silk dress को iron किया, और क्या देखती है? Mama is smoking. My God, she was really shocked. Mrs. Pearson now uses her ordinary voice, but her manner is not flittering and apologetic, but cool and incisive. अब Mrs. Pearson का जो attitude है वो regular जैसा नहीं है, और वो बहुत ही इस समय different नज़र आ रही हैं, एक attacking mode में है. So Mrs. Pearson, not even looking up. Okay, what would you think I am doing? White washing the ceiling. कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं क्या कर रही हूँ, कुछ white wash कर रही हूँ ceilings को. Doris, still astounded, but you are smoking. Pearson, that's right dear. Now, no law against it is. And Doris, but I thought you didn't smoke. Mrs. Pearson, then you thought wrong. Doris, are we having tea in the kitchen? Pearson, have it where you like dear. Angrily. Do you mean it isn't ready? Doris को पहले गुस्सा आता है कि मम्मा स्मोकिंग कर रही हैं, वो शॉक्ड हो जाती है और पूछती है कि चाय तैयार है. मिसेस पियर्सन कहती है जाओ अपने आप,
रेडी कर सकती हो। इस पे उसे गुस्सा आ जाता है। पियर्सन, योर्स इजेंट, आई हैव हैड ऑल आई वॉन्ट, माइट गो आउट लेटर एंड गेट अ स्क्वायर मील एट द क्लेडॉन। डॉरिस, हार्डली बिलीविंग हर ईयर्स हु माइट। उसकी मम्मा ऐसा रूड बिहेव कर रही हैं, उन्होंने अभी तक कोई डिनर रेडी नहीं किया है, टी रेडी नहीं किया है, तो वो बिलीव नहीं कर पा रही है इन सब पर। मिसेस पियर्सन, आई माइट, हु वुड यू थिंक। डॉरिस, टियरिंग एट हर, मम व्हाट्स द मैटर विद यू। मिसेस पियर्सन, डोंट बी सिली। ओके, इट्स नॉट मी दैट्स बीइंग सिली, बट आई मस्ट से इट्स अ बिट मच व्हेन आई हैव बीन वर्किंग हार्ड ऑल डे, यू कांट इवन बॉदर टू गेट माई टी रेडी। डिड यू हियर वॉट आई सेड अबाउट माई येलो सिल्क। डॉरिस गुस्से में है कि दिन भर में काम करके आई और आपने मेरे लिए अभी तक चाय रेडी नहीं की, मेरी ड्रेस को आयरन नहीं किया है। पियर्सन, नो, डोंट यू लाइक इट नाउ, आई नेवर डिड। ओके डॉरिस, ओ माई गॉड, इंडिग्नेंटली, ऑफकोर्स आई लाइक इट एंड आई एम गोइंग टू वियर इट टुनाइट, सो आई वॉन्ट इट आयरन, कि मैं खुद से इसको आयरन कर लूँगी, मुझे इसे पहनना है। वो बहुत गुस्से में है। पियर्सन, वॉन्ट इट आयरन, ओ वॉट वुड यू थिंक इट्स गोइंग टू डू आयरन सेल्फ, तुम्हें क्या लगता है कि आयरन अपने आप ही हो जाएगा। डॉरिस, नो, यू आर गोइंग टू आयरन इट फॉर मी, नहीं आप मेरे लिए आयरन करोगी, यू ऑलवेज डू, जैसे कि आप हमेशा करती हो। इस तरह से डॉरिस की जो कॉन्वर्सेशन है मिसिस पियर्सन के साथ, रियली बिकॉज जो डॉरिस है वो शॉक्ड है अपनी मदर को स्मोकिंग करते हुए देखकर, और एज वेल एज द चेंजिंग जो बिहेवियर है मिसिस पियर्सन का, और वो बहुत ज़्यादा रूडली बिहेव कर रही है, उन्होंने अभी तक कोई टी और डिनर रेडी नहीं किया है, ड्रेस को आयरन नहीं किया है, दैट इज़ रियली शॉकिंग फॉर डॉरिस। शी इज़ नॉट ओनली ओनली एंग्री विद हर मदर, बट ऑल्सो शी वॉज शॉक्ड एट द बिहेवियर ऑफ हर मदर। सो स्टूडेंट्स, लेट एन्जॉय द ड्रामा एंड वी विल कंटिन्यू टुमारो। गुड बाय।